आजकल मैडम को विपक्षी एकता याद आ रही है, जब कांग्रेस के पास कुछ नहीं है, ना अस्तित्व है, ना विचार है, ना धारा है। अध्यक्ष तो कांग्रेस अपना बना नहीं पा रही है। क्या कांग्रेस के पास खाने को नहीं है दाने? परिवार मोह में अंधी कांग्रेस दिशा भ्रष्ट हो गई है। और कांग्रेस तो ऐसी नाव हो गई है कि खुद तो डूबेगी, जो उसमें बैठेगा वो भी डूबेगा। हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे।